का पानी, दोनों का पानी कहाँ कहाँ से अलग होता है ये सब चीज़ें दिखाएंगे। बाकी यहाँ पे साइबेरियन पंछी आए हैं तो उसका एंजॉय करते हुए पूरा दिखाएंगे। देखिए सब घाट बना हुआ है इस तरफ, आगे देखिए वहाँ पे संगम में देखिए यहाँ पे हज़ारों की संख्या में नाव चल रही। बाकी दोस्तों आप लोग अगर यहाँ आते हैं तो यहाँ का सरकारी रेट 60 रुपये है। बाकी अगर आप लोग पर्सनल बुक करके जाते हैं तो 250 300 ऐसे लेते हैं, तो आपके ऊपर है जिस हिसाब से आप लोग बुक कर लीजिएगा। तो बाकी यहाँ का 60 रुपये है, तो बाकी मैं सवारी में ही चल रहा हूँ 60 रुपये देकर। तो आइए फिर नाव से चलते हैं, इसी से एंट्री करते हैं, फिर बाकी चलते हैं संगम तक और वहाँ पे दिखाते हैं कि दोनों पानी कहाँ पे अलग होता है। सर